ये है पीवीसी पाइपिंग फिटिंग जो हमने सोयल वेस्ट के लिए लगाया है इस तरह से। प्लस इधर भी हमने मल्टी ड्राफ्ट लगाया है, आगे भी एक मल्टी ड्राफ्ट लगा दिया है। ये वाला हमारा सावर का पॉइंट हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा WC के लिए। ये वाला लाइन है जो WC का वेस्ट का लाइन है। इस तरह से पाइप हुआ है। और ये वाला जो 4 इंची का हमने लिया है इस तरह से कर दिया है एक WC के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।